बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमजीद ट्रैक्टर मोटर यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जी बेलारस 510 पार सेल मॉडल है दोस्तों 1999। कंडीशन आपके सामने है, बम्पर छत लगा है दोस्तों। कंडीशन आपके सामने है, ये फ्रंट से बम्पर की कंडीशन देख सकते हैं और बाकी ये डीजल पंप की कंडीशन देख सकते हैं, स्लैब की कंडीशन देख सकते हैं दोस्तों, और ये पूरी ले को देख सकते हैं दोस्तों। डीजल पंप की कंडीशन, स्लैब की कंडीशन बिल्कुल साफ़ सुथरा ट्रैक्टर है, टायरों तक जेन्युइन है, ये देख सकते हैं। रेम की कंडीशन, रेम साफ़ सुथरे हैं। बाकी ये कंडीशन आपके सामने है दोस्तों हमारा इसमें कोई लेना देना नहीं है, हम किसी भी नुकसान के जिम्मेदार ना हो गए और ना ही हमारा इसमें कोई अमल दखल है। ये बाकी कंडीशन आपके सामने है, ये पीछे से देख सकते हैं दोस्तों, टायरों कंडीशन, रेम की कंडीशन और पीछे देख सकते हैं कोठे की कंडीशन। बाकी कंडीशन आपके सामने है दोस्तों, ये देख सकते हैं फ्रंट बम्पर की कंडीशन, ये देख सकते हैं डीजल पंप की कंडीशन। दोस्तों आपसे हमारे वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दे करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस लाजमी की करें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुँच सके। तो दोस्तों हमारा इसमें कोई लेना देना नहीं है, हम किसी भी नुकसान के जिम्मेदार ना हो, ना ही हमारा इसमें कोई अमल दखल है। हमारा काम है आपको वीडियो दिखाना। बाकी कंडीशन आपके सामने है, ट्रैक्टर जेन्युइन है, टोटल जेन्युइन है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप कोई चीज़ फॉर सेल करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नंबर दें, हम आपसे इंशाल्लाह ताला ज़रूर रब्ता करेंगे। दोस्तों हम थंबनेल पर जो डिमांड वगैरह लिखते हैं वो सब कुछ सच होता है, हम फेक वीडियो कभी नहीं बताते। तो जिन भाइयों ने हमारा चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हैं, और जो भाई वॉच करते हैं, लाइक करते हैं, उनको भी दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हैं। बहुत बहुत थैंक्स है आल फ्रेंड का। तो दोस्तों मालिक का नंबर है 0341 6932 931, मालिक का नंबर है। और जो डिमांड है 13,50,000 रुपये और लोकेशन खुशाब किया है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करके बेल प्रेस करें, अच्छे कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।